गुरुजी का आदेश और राजू महाराज का नमस्कार। खांसी नहीं रुक रही है। खांसी के बारे में मैं बताता हूँ आज आपको। खांसी किस चीज़ से रुकेगी और जड़ी बूटी पी के बताऊँगा, इस्तेमाल करके बताऊँगा गाइस। और मेरे चैनल अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब करना। तो खांसी में और कोरोना वायरस में इतना काम करता है। अगर आपके बुखार है, बुखार में काम करेगी, खांसी में काम करेगी। और जैसे डोज लग रही इसकी भी ज़रूरत नहीं है। अगर कंटिन्यू 3 दिन 4 दिन पीते रहोगे, महीने में पी लो, कभी भी पी लो। तो नीम गलोई के बारे में मैं बताऊंगा और उसको पी के बताऊंगा। अब मैं आपको जड़ी बूटी बताता हूँ एक बार। ये है जड़ी बूटी, ये वो नीम गलोई है। मैं इसको उठा लेता हूँ, यहाँ से निकाल लेता हूँ। गाइस मैंने निकाल लिया। ये वो नीम गलोई, इसका मेरे को कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ ये लकड़ी चाहिए मेरे को। ये लकड़ी आप ही लेना है, ये लकड़ी लेना है। तो गाइस इस लकड़ी का मैं काढ़ा बनाऊंगा और पीऊँगा और इसका टेस्ट भी बताऊंगा मैं आपको। और इसको फ़ायदे में मैं आपको बता ही चुका हूँ फ़ायदा क्या क्या है। खांसी और सांस, कोरोना वायरस की वो दवाई है ये जो डॉक्टर भी फेल हो रहे हैं इस चीज़ से। अगर इसको पियोगे आप, खांसी नहीं जा रही है 3 दिन के अंदर तो आपकी खांसी गायब है। तो अगर 3 बार इसको पी के सो जाओगे तो गाइस, और नहीं करोगे तो फिर तो क्या मतलब है। इसको पीस लिए गाइस अच्छे से और इसी पानी में से डाल दीजिए। इसमें और कुछ नहीं डालना है, ये डाल दिया हूँ। और इसमें डालना है गाइस, गुड़ डालना है ये मात्रा में, बस ये गुड़ डालना है। और चाय पत्ती, ये चाय पत्ती डालना है। इसे बोलते हैं ओटाओ। ऐसे ओटाओ बना लीजिए गाइस। ये मैं इसमें ओटाओ बनाना चालू कर दिया हूँ गाइस। ऐसे उबाल आ जाना चाहिए गाइस, बढ़िया से अच्छे से ओटाओ ओट जाए बढ़िया अच्छे से गाइस। इसमें कम से कम 15-20 मिनट ऐसे पकना चाहिए। ये पानी में उबाल आ जाना चाहिए ऐसे, फिर अच्छे सा उठाओ तब बनता है गाइस। ये बन गया है और मैं इसको छान लेता हूँ। गाइस मैंने छान लिया है और देख लीजिए कैसा है। और अब मैं इसका टेस्ट बताता हूँ, पी के बताऊंगा गाइस। गाइस इससे खांसी और हर चीज़ ठीक हो जाएगी। ये काढ़ा बनाना है और ऐसे पीना है। सिर्फ 3 दिन के अंदर आपकी खांसी में आराम आएगा और वरना ऐसे आराम नहीं आएगा। देख लेना गाइस। और राजू महाराज का नमस्कार और अगली वीडियो में मिलते हैं गाइस।